हाय गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। आप सभी का फिर से स्वागत है हमारी क्रेजी गेम में। तो गाइस आज हम बहुत ही बढ़िया सी गेम खेलने वाले हैं। बाकी आप देख सकते हैं फोर्जा होराइजन खेलने वाले हैं। ये हमारे पास बढ़िया सी कार आ चुकी है और हम अभी रेसिंग ट्रैक पे बहुत ही बढ़िया सा। तो अभी तो हम 3rd नंबर पर हैं। तो अभी हमें भगाना पड़ेगा अपनी कार को 4th गियर में बढ़िया से। अभी तो हम आ चुके हैं फर्स्ट पे आए, लेकिन थोड़ी कार को भी थोड़ा सा वो क्या कहते हैं कंट्रोल करना मुश्किल पड़ रहा है जितनी स्पीड बढ़ रही हो। बाकी आप देख सकते हैं हमारी स्पीड बहुत है। 6th गियर पे आ चुकी है हमारी ये स्पॉट कार। बाकी ये कार का नाम मुझे नहीं पता, आपको पता है तो कमेंट में ज़रूर बताना मुझे। तो बढ़िया से मकलैरन तो नहीं हो सकती, फिर पता नहीं गाइस कौन सी कार है। बाकी आप देख सकते हैं बहुत ही तगड़ी कार है, मस्त चलती है मक्खन की तरह। और क्या ही बहुत ही बढ़िया एग्जॉस्ट है। और वाटर वाला सीन आ गया था वाटर में। बाकी आप देख सकते हैं हमारी कार अभी क्रैश हो चुकी है, आउट ऑफ कंट्रोल। बहुत स्पीड है इसीलिए वो दोनों आगे हमसे चले गए, लेकिन उतने भी आगे नहीं जा सकेंगे। उन लोगों से पहले हम जाएंगे। तो ये बढ़िया से वापस से हम गेम में आ चुके हैं। बढ़िया से अभी खींचते और ये रहे वो लोग। बाकी ये लोग भी बहुत ही कम स्पीड में चल रहे हैं, ऐसा मुझे क्यों लग रहा है, क्योंकि फरारी एक जन के पास और दूसरी बुगाटी नहीं पोर्शा लग रही है। पोर्शा है दूसरी। बाकी अभी हम फर्स्ट आ चुके हैं और अभी हम विंटर में आए हैं। बहुत ही बढ़िया मज़ा आएगा विंटर में, खेलते बढ़िया से विंटर में गेम को। और बाकी तो अभी तो ओ गाइस, ये स्नो वाला मुझे पसंद नहीं है यार। बाकी ऐसे ही एमनम जो रोड पे हमारी कार ओवर स्पीड में कंट्रोल नहीं हो रही है, तो स्नो में तो क्या ही होगी। फिर भी हम फुल ट्राई करेंगे। बाकी ये कार भी आप देख सकते हैं क्या ही खटारा कार हमें दे दी है। बाकी इन लोगों के पास बस ये देखिए आगे हमारे आगे है वो कौन सी कार है पता नहीं, लेकिन अच्छी कार है। हमारी तो क्या ही कार है। तो अभी तो हम 5th पोजीशन पर है। बाकी आप देख सकते हैं स्नो है, तो फॉर श्योर ये सब कुछ तो होना ही है। कार आउट ऑफ कंट्रोल होनी है स्नो में, तो क्या ही कार चलती है। वैसे भी बढ़िया से बढ़िया कार भी नहीं चल सकती, और स्पीड में रेसिंग तो क्या ही बहुत ही हम कह सकते हैं अब बहुत ही दूर की बात है रेसिंग स्नो में। तो अभी तो हम बढ़िया से अभी चला रहे हैं कार को। बाकी ये वाली कार बहुत अच्छी है, हम चला रहे हैं वो नहीं, हमारे पास से जो गई मैंने वो अच्छी थी। बाकी यहाँ पर तो सभी के पास हमारी जैसी कार है। तो अभी तो हम 3rd पोजीशन पे आ चुके हैं और 4th पे अभी आएंगे, फर्स्ट पे आएंगे सॉरी। बाकी वो जो फर्स्ट नंबर पे जो कार थी वो भी बहुत ही बढ़िया दिखाई दे रही थी, स्पॉट कार जैसी लग रही थी। सिर्फ अरे ठुक गई गाइस, बातों बातों के चक्कर में हमारी कार ठुक गई। स्पॉट कार जैसी है वो, उसका सिर्फ नीचे का जो हाइट है वो सब कुछ अपग्रेड किया है टायर और ये। बाकी तो स्पॉट कार लग रही थी वो फर्स्ट पोजीशन वाली। यार हम लास्ट तक आ चुके थे और फिर ठुक गए। बाकी यहाँ से ओके बहुत ही बढ़िया जंप है वैसे। अभी हम देखा, अभी हम आए हैं यहाँ पर स्प्रिंग। ओके गाइस, बारिश के मौसम में हम आएंगे। तो ये हमारे पास है ये वाली कार, फोर्ड की है ये। हाँ फोर्ड की ये कार आती है, मुझे पता है, नाम नहीं पता लेकिन कार पता है मुझे। ये फोर्ड की कार है, बहुत ही बढ़िया कार है। बाकी और ये क्या ही रंग बिरंगी है। बाकी फुल हम आप देख सकते हैं पेंट करेली फुल कार है। बाकी ये बाइकर्स हमारे आगे पीछे घूम रहे हैं और अभी तो अच्छी खासी कंट्रोल हो रही है, क्योंकि ये जो कीचड़ वाला एरिया है उसमें हम आ चुके हैं और हमारी कार ठुक गई थी। तो अभी हम वापस से आ चुके हैं, बहुत ही बढ़िया से अभी खींचते हैं कार को। तो जो बात ये वाटर वाला जो आता है वाटर क्रॉसिंग, ये बहुत ही बढ़िया मज़ा आता है। हमारी कार की स्पीड बहुत ही कम होती है वैसे उसमें, लेकिन बढ़िया मज़ा आता है। तो अभी तो हम चल रहे हैं 5th पोजीशन पर है। अरे भाई चेक पॉइंट हमने मिस कर दिया गाइस, तो अभी वापस से जाना पड़ेगा। तो इसमें ये जो चेक पॉइंट है उसे भी हमें पास करना है। हाँ तो ऐसा तो होता ही रेस में चेक पॉइंट को।
ऐसा होना नहीं चाहिए था यार। बाकी आप देख सकते हो इतना सिंपली जो है पाथ हमारा है नकरा कीचड़ का। और ये आप देख सकते हैं, आप देख के ही आपको पता चलेगा क्या यार इसमें कार चलाएगी, और उसमें भी फुल स्पीड में तो क्या ही चलेगी कार, स्लिप होएगी। बाकी इतना सारा वाटर भी आता है जो हमारी स्पीड को पहले से ही और कम कर देता है। ये सब कुछ है गाइस इस पाथ में। बाकी बारिश हो रही है या फिर जो हमारी कार का वो क्या है वो मुझे पता नहीं। बाकी तो आप देख सकते हैं हम बढ़िया से हमारी कार को चला रहे हैं। वैसे अच्छे खासे ये चेक पॉइंट भी हमने क्लियर कर लिया बहुत ही बढ़िया तरीके से। अरे भाई थोड़ा आउट ऑफ कंट्रोल भी हो जा रही है कार, क्योंकि इतनी स्पीड में तो ऑफ कोर्स ये बढ़िया से। चलो ये भी इसका मुझे डर था। और ये भाई ये क्या सीधा पूरा मुझे लगा तालाब में हम गिर गए हैं, लेकिन बहुत ही बढ़िया था वो भी वाटर क्रॉसिंग का। तो बाकी अब रास्ता तो बहुत ही गंदा है यार, ऐसा को तो कोई रास्ता होता है, बहुत ही सिंपली भी है। बाकी अभी हम आएंगे बहुत ही बढ़िया से रास्ते पे मैच। ओके हाँ अब यहाँ से तो उसका वो होगा BMW। समर आ चुका है गाइस, समर धूप में कड़कड़ती धूप में हमारे पास यह बढ़िया से ये BMW। लेकिन हम इस कार को नहीं लेंगे, हम इस कार को चेंज कर देंगे। हमारी जो पहली वाली जो कार थी मैक्लेरन नहीं द ग्रेट रेस के, ये वाली कार में हम आ चुके हैं वापस से बहुत ही बढ़िया से। तो अभी हम भगाते हैं कार को। रेस टू फेस्टिव। ओ गाइस फेस्टिव है, रेस एक फेस्टिव है और फेस्टिव में हम गिर गए हमारी कार बाकी अब गजब पलटी खाएगी गोर गोर वैसे राउंड राउंड। बाकी तो अभी हम 10th पोजीशन पर हैं। ओ हमसे पीछे भी कोई है अभी 2 जन है हमसे पीछे हम, लेकिन कोई बात नहीं हम भगाएंगे हमारी कार को फुल फोकस के साथ। और अभी हम 8th पोजीशन पे आ चुके हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से। और अभी अरे आउट ऑफ कंट्रोल बस ना हो ना। बाकी ओके ख़त्म हो गई, नहीं ख़त्म तो नहीं होगी अभी तो बाकी है। अभी तो हमें फर्स्ट आना है इस इतने में क्या ही ख़त्म हो जाएगी रेस पूरी। ओके बहुत ही बढ़िया तरीके से आप देख सकते हैं हम 5th 4th। ओके वो बुगाटी भी है गाइस, मुझे लगा बुगाटी नहीं होगी, बाकी बुगाटी भी है। हम 3rd नंबर पे आ चुके हैं रेस में। बहुत ही बढ़िया कार आती है बुगाटी, तो उससे तो बढ़िया रेस आसानी से जीती जा सकती है। बाकी हमारी कार का तो मुझे पता नहीं, बाकी सबसे बढ़िया तो बुगाटी है, हमारे से भी बढ़िया बुगाटी हो। तो अभी 3rd नंबर पे और आगे हमारे आगे ही कार है, उसे हम ओवरटेक करते। ओह ये फोर्ड की कार लग रही है मुझे। ओ भाई 2 नंबर पे 2nd पे हम जीत चुके हैं। यस वेलकम टू फॉर्जा होराइजन। तो यहाँ पर हम जीत चुके हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से और यहाँ पर हमारा स्वागत। तो गाइस अभी वीडियो को बहुत लंबा नहीं करते, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि ऐसी नई अमेजिंग वीडियो आपको मिलती रहे। बाकी वीडियो यहीं तक रखते हैं, हमने बहुत ही बढ़िया से रेस सारी जीती है, वैसे कोशिश की है सिर्फ